अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मलिक रियाज और आप देख रहे हैं मलिक रियाज ऑफिशियल यूट्यूब पर। और पोल्ट्री फार्मिंग की वीडियो जो है वो आप देखते रहते हैं हमारे चैनल पर, और हम आपको मुकम्मल जो है उसका रिव्यू जो है आपके साथ शेयर करते रहते हैं। अगर आप काम शुरू करना चाहते हैं या आप काम कर रहे हैं तो आपको किन बातों का एहतियात करना चाहिए ताकि आपको फायदा हो सके। आज हमारे साथ हैं मलिक मेहताब साहब, इनसे हम बात करते हैं जिनका अपना फार्म है यहाँ पे भावलपुर में 7BC में, और अल्लाह पोल्ट्री फार्म के नाम से। अगर आपको कोई चूजा लेना है या मुर्गियां लेनी है या कोई काम है तो आप यहाँ पे आ भी सकते हैं और राब्ता भी कर सकते हैं। तो फ़ोन नंबर जो है वो भी आपके साथ शेयर कर देंगे, डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहाँ से आप ले सकते हैं। और हमारी इस तमाम वीडियोस जो देख सकते हैं। आज हम तारुफ करवाने लगे हैं और एक जो बातें हैं आपसे शेयर करने लगे हैं कि अगर आप काम शुरू करना चाहते हैं तो किन बातों का आपको एहतियात करना चाहिए ताकि आपको नुकसान ना हो। अस्सलाम वालेकुम साहब। वालेकुम सलाम। कैसे हैं जी? ठीक है, मेहताज साहब, क्या हाल है आपके? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं जी? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, बहुत शुक्रिया जी, आपने आज टाइम दिया हमें, जज़ाकल्लाह। क्योंकि हमारे जो बहुत सारे पाकिस्तानी लोग हैं, तो क्योंकि रोज़गार की बहुत तंगी है, जी, जी, कोई बिल्कुल। काम चल नहीं रहा, नुकसान हो रहा है। तो जो फार्मिंग जो है, ये कैसा काम है? इसके बारे में तो हम उनको बताने के लिए आपसे टाइम लिया है। तो आप सबसे पहले ये बताएँगे कि आपने ये कब काम शुरू किया था और कैसे आपको इस काम का शौक पड़ा? अच्छा, अच्छा। आपने तो पहले सवाल ये किया है कि ये काम कैसा है? अल्हम्दुलिल्लाह हम 2014 से ये काम ये कर रहे हैं, ठीक तो है, बहुत अच्छा कारोबार है, ज़बरदस्त है, अच्छा है। इसमें होती है, लोग इस कारोबार को समझते हैं ये कि पार्ट टाइम हम कर लें इस कारोबार को। ठीक है, तो हम जो इसे काउंट करते हैं वो पार्ट टाइम नहीं, फुल फुल टाइम से भी ऊपर इसको टाइम देना चाहिए, तो फिर ये कामयाब बिजनेस है। अगर आप इसको पार्ट टाइम करते हैं तो फिर कोई फायदा नहीं है। इसको फुल टाइम समझें और इसमें मेहनत करें तो बहुत अच्छा रिस्क है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने इसमें रखा है, जानदार चीज़ है, पाक साफ चीज़ है, इसमें अच्छा चीज़ है। आपको ये शौक कैसे पड़ा? जी, हम कब तो आपने शुरू हाँ, किया? हम अल्हम्दुलिल्लाह 2014 में स्टूडेंट लाइफ में थे, तो उस लाइफ में हम एक दोस्त था, उसका फार्म था, तो उस पे गए थे, तो जी, देखा है उनका काम वगैरह। तो हमें उधर से देख के थोड़ा-सा ऐसे तजस्सुस पैदा हुआ था। फिर हमने उनसे बातचीत की, तो उन्होंने कहा जी आप हमारे साथ पार्टनरशिप पे काम कर सकते हैं। ठीक है, तो हम उन दिनों में हमारे पास 125 बाइक था, ठीक, 125 सीसी। हमने जी उसको सेल करके ये काम स्टार्ट किया था। ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अब तो अल्लाह की रहमत है, अब तो हर चीज़ है, घर भी बनाए हुए हैं, हेवल X6 भी रखी हुई है हमने, तो गाड़ियाँ भी बड़ी रखी हुई हैं, सब कुछ है माशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये काम ज़बरदस्त है, अच्छी इनकम है इसमें। 2014 से स्टार्ट कर रहे हैं, अब तो हमारे अपने फार्म है, 4-5 फार्म है अपने जो ज़ाती फार्म है, और इसके अलावा जो रेंट पे लेके हम अलहदा चूज़ा वगैरह डालते हैं। ठीक है। अभी ये जो मेरे सामने 2 शेड हैं, जी, जी। ये आप इसको अपनी ज़ुबान में कौन-सा कंट्रोल शेड या क्या कौन-सा शेड बोलते हैं ये और ये कितनी गुंजाइश में मौजूद है आपके ये पास? सेमी कंट्रोल शेड इसे कहते हैं। ये है 52 फुट यानी कि चौड़ा और 220 फुट लंबा, 220 यानी कि फुट। 52 फुट चौड़ा और 220 फुट लंबा। और ये जो फार्म है हमारा, ये भी 52 फुट चौड़ा है, और ये जो लंबाई है ये इसकी 170 फुट लंबी है। इसकी 170 फुट लंबाई है, और इस साइड वाले की 220 फुट लंबाई है। ठीक है। तो इसमें हमने वो गोल्डन मिश्री सारा डाला हुआ है। इसके अलावा भी हमारे मंडी इज़मान हो गया, इधर आगे 7BC झांगीवाला, डेरा बक्खा, इस साइड पे बहुत फार्म है हमारे अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल, जब एक काम की समझ आ जाती है तो उसको जितना बढ़ाना चाहिए जी, तब जी, अल्हम्दुलिल्लाह। वो फ़ायदा देता है ना। बिल्कुल। तो अभी जैसे ये बताया आपने, ये एक आपके शेड में कितने बर्ड रखने की गुंजाइश है? जी, हमारा इस जो फार्म है, जो बड़ा साइज़ में है, जो हमारे पास फार्म, इसमें हम तकरीबन 30,000 बर्ड रखते हैं, और इसमें 25,000 रखते हैं। तो इसको 400 ग्राम तक आप जब लेके जाते हैं, 4 पॉइंट जगह चाहिए इसको। अगर इसको बड़ा करना है, सवा किलो का मुर्गा हमने अगर खड़ा करना है, तो उसको 1 बाई 1 स्क्वायर फुट चाहिए इसको, ठीक 1 है, स्क्वायर फुट चाहिए। तो उस लिहाज से हम कर लेते हैं। अगर हमारे पास ज़्यादा चूज़ा हो, तो दूसरे फार्म पे ट्रांसफ़र कर लेते हैं। यानी कि इसे जगह पूरी-पूरी देनी होती है इस बर्ड को। ठीक है। जी। जगह कम हो जाए अगर तंग हो तो वो बीमार होना शुरू हाँ, हो। हाँ, बीमार हो जाते हैं, आईबी का मसला आ जाता है, आँखों का गैस, अमोनियम अंदर ज़्यादा पैदा हो जाती है, और बहुत मुख्तलिफ मसले मसाइल आ जाते हैं। बर्ड बर्ड ग्रोथ भी सही नहीं करता फिर, तो दूसरे फार्म पे ट्रांसफ़र कर देते हैं हम अच्छा, आके। ये जितनी आपने इसकी पैमाइश बताई है, हुँ। ये आपने जगह के हिसाब से रखी है या आपने ये कैलकुलेट किया था कि हमने कितना यहाँ पे बर्ड रखना है, कितना काम करना है, या हाँ क्या? जी, ये ऐसे है कि हमने ये 1 एकड़ की लंबाई है, 220 फुट, ठीक है, तो वो एकड़ के हिसाब से रखी हुई है। बीच में हमने अपनी जगह बनाई हुई है डेरादारी बैठने के लिए। ठीक है। तो उसके बाद ये फिर आगे जो जगह हमारे पास बच गई थी, तो वो आगे इसका फार्म बनाया हुआ है इस हमने। साइड पे जी, बनाया जी। हुआ है। एक और चीज़ बताएँगे कि बड़ा जैसे कि बड़ी जगह बनानी चाहिए, इकट्ठे होना चाहिए, या छोटी-छोटी अगर 2-3 बना लें उसमें फ़ायदा है।
अगर मतलब कि उसको कंट्रोल करना, संभालना वो कौन सा आसान होता है और कम कॉस्ट किस असल पे में ना आती है? ये ऐसे है कि जिसका जितना वसी यानी कि कारोबार होगा तो उसका उस हिसाब से वसी माइंड होगा। वैसे जो नए हमारे दोस्त हैं काम करना चाहते हैं उनके लिए बेहतर है कि 10-10 हज़ार के मुख्तलिफ जगह पे फार्मिंग हो तो उसमें उनका कम लॉस का चांस होता है। अगर एक बर्ड को कोई मसला आ जाता है तो दूसरा उनका बर्ड सिक्योर होता है। तो इस लिहाज से अगर 10-10 हज़ार की अलग-अलग फार्मिंग हो तो वो इससे ज़्यादा बेस्ट हो सकती है नए फार्मर के लिए। ठीक है। हमारे लिए तो एक जगह पे 50 हज़ार की भी हो तो हमें कोई परेशानी वाली बात नहीं है। हाँ, अब जी, एक्सपीरियंस हो चुका है। जी, जी। अच्छा, एक बात जो आपने बताई शुरू में कि आपने आप देखने गए थे शौक के तौर पे और फिर जी, आपको एक मौका मिला कि मैं उनके जी, साथ जी, पार्टनरशिप करूं और इस काम को समझूं, जी, तो आपने फिर बाइक बेच के उसको शुरू किया। जी। अगर कोई हमारा देखने वाला या हमारा कोई दोस्त कोई आपके साथ इस तरह का एक्सपीरियंस लेना चाहता है, आपके साथ चलना चाहता है, तो उसके लिए क्या आपके पास भी मौका है, ये किसी को देते हैं? हाँ जी, हाँ जी, कोऑपरेट करते हैं, कोई मसला नहीं, जो दोस्त आते हैं नए बहुत दोस्त हैं, हमारे ठीक है। अपने हैं, हमारे दोस्तों के भाइयों के क्लास फेलो हैं अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी फार्मिंग करके अर्निंग कमा रहे हैं, जिसने 2-2 हज़ार बल्ब डाला था अब अभी हमारे पास जो फार्मर चल रहे हैं वो 20-20 हज़ार की फार्मिंग पे पहुँच गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा। हमारे फार्मर जो हैं, जो 2000 से स्टार्ट किया था उसी की इनकम फिर उसी पे लगाते रहे हैं, इन्वेस्टमेंट भी, मुनाफ़ा भी वो ऐसे आहिस्ता-आहिस्ता बढ़ते-बढ़ते अल्हम्दुलिल्लाह अब अच्छी फार्मिंग कर रहे हैं। अच्छा, एक और चीज़ बताइएगा कि जैसा कि आगे मौसम आ रहा है, गर्मी आ रही है, तो अंडा तो ज़ाहिर है उसकी सेल तो कम हो जाती है जी। और दूसरा ये कहाँ इस्तेमाल होता है? मतलब इसका जब आप इसको बड़ा करके आप सेल करते हैं, तो मार्केट इसकी बन जाती है, आपका सेल हो जाता है या रुक जाता है, ऐसा कोई मसला होता है? नहीं, इसका अल्हम्दुलिल्लाह सेल पूरे पाकिस्तान में ही चलती रहती है, मुसलसल ही चलती रहती है, मुख्तलिफ इलाकों में सिंध भी जाता है, क्वेटा भी जाता है, लाहौर भी जाता है और तकरीबन पूरे पंजाब में, अपर पंजाब में, सिंध में, टोटल जगह पे इसका सेल होता रहता है। अगर फिर भी ज़्यादातर हमारा माल जो है ना रेट अच्छा मिल जाता है अफ़गानिस्तान अगर माल चला जाए तो। ठीक है, अफ़गानिस्तान वाले भी आते हैं हमसे लेके जाते हैं माल, ठीक अफ़गानिस्तान है। वालों को देते हैं माल। ये ज़्यादातर अंडे के लिए इस्तेमाल होता है या गोश्त के लिए भी? ये ज़्यादातर जो अंडे के लिए और गोश्त की कमी पूरी करता है और इसका गोश्त बहुत लज़ीज़ होता है, गोश्त की भी इसके ब्रॉयलर से अच्छा होता है। बहुत अच्छा होता है सर, इसमें फुल प्रोटीन होता है ब्रायलर तो जो आदमी ब्रायलर खा रहा है या अगर ये देसी पे चला जाता है तो मेरे देखने में वो ब्रायलर भूल सकता है, ये नहीं दोबारा भूल नहीं जाएगा सकता। उधर। हाँ, ये ठीक है। ज़बरदस्त चीज़ है, गोश्त बहुत अच्छा होता है इसका गोश्त। अब जो ब्रॉयलर का रेट है, तो वो तो वैसे भी हाँ इसके जी, हाँ बराबर हो जी, ये गया। उसके बराबर ही पहुँच रहा है, ये भी इसका ही है। ठीक है। ठीक है जी, ये आपको फ़ार्म कैसे शुरू किया इसके बारे में वीडियो बनाई बताया और मेहताब साहब ने हमें तफ़सील से बताया कैसे काम शुरू किया और आपके लिए ये भी मौका है कि अगर आप शुरू करना चाहते हैं, तो तब भी आप राब्ता कर सकते हैं और अगर कोई बर्ड लेने हैं तब उसके लिए भी राब्ता कर सकते हैं, फ़ार्म विज़िट कर सकते हैं और जिस तरह की रहनुमाई चाहिए हो, तो उसके लिए राब्ता कर सकते हैं। आपने हमारी वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। जी।